सर ये जो है ना, ये बेल का ही प्रॉब्लम है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्लियर आ रहा है, यहाँ पे क्लियर है, यहाँ पे क्लियर है, यहाँ पे क्लियर है। सिर्फ इतना एरिया ये आ रहा है, ब्लर बहुत ज़्यादा। ये लेंस जो कैमरे पे लेंस है, शीशा में स्क्रैचेस टाइप में कुछ है, इसलिए प्रॉब्लम आ रही है सर। तो शीशा ही चेंज होगा आगे का बेल का।